अस्सलाम वालेकुम। सर्दियों के अंदर अक्सर लोगों की कंप्लेन होती है कि हमें सीने के अंदर जकड़न और बलगम का बहुत प्रॉब्लम चलता है और खांसी है साथ। उसके लिए बहुत ही अच्छा सिरप आपको बताने जा रहे हैं। इसका नाम है प्रोस्पैन। ये 2 चम्मच सुबह और दोपहर और शाम को इस्तेमाल करें। इंशाल्लाह आपकी सीने की जकड़न और बलगम को ये ख़राज करेगी। ये 2 से 3 दिन आप इस्तेमाल करें। और स्मोकिंग करने वाले हज़रात कोशिश करें कि थोड़ा सा सिगरेट वगैरह कम इस्तेमाल करें।